VSC एक्सोटिक पेट्स में आपका स्वागत है। देखिए वीडियो। VSC एक्सोटिक पेट्स में एक बार आपका दोबारा स्वागत है। पाइनएप्पल एंड एडल्ट साइडेड का है, DNA पेपर के साथ है और शो की 2 फीमेल सेल के लिए है दिल्ली में। अगर किसी भाई को अगर ये देख लीजिए, पाइनएप्पल का मेल है और येलो साइडेड की फीमेल है। DNA पेपर के साथ है। किसी को चाहिए हो तो वो ले सकता है और रेट वगैरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा, आप देख लीजिए। क्लोज रिंग है, ठीक है, DNA पेपर के साथ है। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो वो ले सकता है। देखिए आप, नीचे मेल है पाइनएप्पल का और ऊपर भी येलो साइडेड की फीमेल है, दोनों रेड फैक्टर के अंदर है, ठीक है। आप देख सकते हैं चेस्ट वगैरह सब कुछ दिखेगी आपको, देख लीजिए। अगर किसी भाई को लेना हो तो वो ले सकता है। क्लोज रिंग है विद DNA पेपर है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका रेट का लिंक मिल जाएगा। और ये देख सकते हैं आप, ये कुछ एग्जीबिशन की फीमेल हैं 2 सेल के लिए मेरे पास। अगर किसी भाई को लेनी हो तो वो ले सकता है। एग्जीबिशन शो में ये करीबन होंगी अभी 5-6 महीने, 6-7 महीने की होंगी, अभी थोड़ा टाइम लेंगी है। तो मैं शो ही कह रहा हूँ। शो की फीमेल देख सकते हैं आप, एक ये वाइट कलर की है जो आपको दिख रही है स्पेंगल में, और एक ये स्पेंगल के अंदर। ये 2 फीमेल अगर किसी को लेनी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप रेट वगैरह देख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं आप। थैंक यू फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और कुछ पूछना तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब